ये लड़की समुद्री राक्षस को एक पत्थर दिखाती है और समुद्र से कहती है रास्ता बनाओ, और समुद्र उसके आगे जाने के लिए रास्ता बना देता है। उसी रास्ते से एक जलती हुई पहाड़ जैसी राक्षस उस लड़की की ओर बढ़ती है और वो लड़की भी बिना डरे उस राक्षस की ओर बढ़ती है। वो दोनों आमने सामने होते हैं। वो राक्षस कुछ करती उससे पहले ये लड़की एक मंत्र पढ़ती है और बोलती है, मैं आपका दिल वापस कर रही हूँ। वो सुनहरे पत्थर को जैसे ही उसके सर पे रखती है तो उस राक्षस का शरीर पत्थर से बदलकर एक देवी के रूप में आ जाता है। वास्तव में वो पत्थर ही उस देवी का दिल होता है जो किसी ने बहुत पहले उससे चुरा लिया था, और वो देवी अपने हाथ को जमीन पे रखती है तो पूरा टापू हरा भरा हो जाता है। ऐसे ही वीडियो के लिए एक ही स्टोरी पॉइंट को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक